Hello and welcome. Welcome to the third learning session of chapter number 2 of Science 1, which is periodic classification of elements. So far in this chapter, what all have we seen? We have seen Dobereiner's triads, we have seen Newland's law of octaves, and we had begun looking at Mendeleev's periodic table in the last learning session. Okay, this topic is not over yet. So today we are going to discuss merits and demerits of Mendeleev's periodic table. Okay. So what is the meaning of merits and demerits? So merits means what are good things about Mendeleev's periodic table. Okay, and what is the meaning of demerits? Where does Mendeleev's periodic table fail? Where it does not work? Those are demerits. Okay, you can also think about merits and demerits as advantages, which is merits, and disadvantages, which is demerits. Okay, that's also one way to look at it. So we're going to look at all those things about Mendeleev's periodic table today. These are the new words we're going to learn today. First is isotopes, next is ambiguity, and last is halogens. Okay, isotopes, ambiguity, and halogens. Okay, so this, I think these two lines given in your chapter, these are the most important two lines of your entire science textbook, part one as well as part two. I repeat, these lines are the most important lines of your textbook in science 1 as well as science 2. I'll tell you why. In board exam many pushing, I'm very sure about it, but it's important. So what does it say? Science is progressive. What is the meaning of progressive? It keeps progressing. Okay, aisa nahi ki jo laws ek bar bana diye wo waise ke waise rahenge, kabhi change nahi honge. That's not true. Science keeps changing, and every time it changes a little, science is proceeding ahead. It is progressing. That's why it is called progressive. Okay, so there is a freedom in science to revise the old inference. Okay, यानी अगर पहले कोई लॉ बना है उसका मतलब ये नहीं कि हमेशा के लिए वो लॉ वैसे के वैसे होना चाहिए. तुम उसको रिवाइज कर सकते हो. यू कैन चेंज इट एंड रिप्लेस इट विद समथिंग बेटर. ओके, क्या यूज करके? यूजिंग मोर एडवांस्ड मींस एंड मेथड्स ऑफ डूइंग एक्सपेरिमेंट. तो अगर एक्सपेरिमेंट कुछ नए मेथड्स आ गए एक्सपेरिमेंट्स के, या फिर नया एक्सपेरिमेंट ही आ गया जिससे हम लोग को पहले जो लगता था सही है वो रॉन्ग प्रूव हो गया, देन यू कैन ऑलवेज चेंज इट. ओके, एंड अडॉप्ट द न्यू थिंग विच हैज बीन डिस्कवर्ड. मेनी टाइम्स वी जस्ट थिंक कि ओके साइंस में क्या होता है, जो ऑलरेडी साइंटिस्ट ने बना के रखा है उसको ही हमें वी हैव टू बाय हार्ट एंड वी हैव टू लर्न इट, बट दैट्स नॉट ट्रू. इफ यू रियली वांट टू लर्न साइंस यू नीड टू लर्न हाउ टू आर्ग्यू अबाउट साइंस, यू शुड लर्न हाउ टू एक्सपेरिमेंट इन साइंस, एंड हाउ डू एक्सप्लेन थिंग्स यूजिंग एक्सपेरिमेंट. दैट्स साइंस. ओके, एंड साइंस इज नॉट अबाउट जस्ट अंडरस्टैंडिंग व्हाट्स ऑलरेडी बीन डिस्कवर्ड बाय सो मेनी साइंटिस्ट्स ऑफ आवर्स. ओके, विद दैट फैक्ट लेट अस मूव अहेड. Merits of Mendeleev's periodic table, point number one. Okay, so in the heading itself, I've written which point is that. Okay, so this is point number one of, or first merit or first advantage of Mendeleev's periodic table. So that is, atomic masses of some elements were revised so as to give them proper place in periodic table in accordance with their properties. So kya hua? Atomic mass kabhi kabhi revise ho gaye. Kyun revise ho gaye? Kyunki बेहतर इक्विपमेंट्स आ गए, बेहतर एक्सपेरिमेंट्स हो गए, और जैसे ही बेटर एक्सपेरिमेंट्स यू हैव, द बेटर इंस्ट्रूमेंट्स यू हैव, द बेटर द मोर करेक्ट वैल्यूज यू विल गेट फॉर एटॉमिक मास, राइट? एटॉमिक मास उनको मेजर करना पड़ेगा, बट मेजरिंग एटॉमिक मास इज नॉट एज सिंपल एज मेजरिंग कितना किलो कांदा लिया, कितना किलो बटाटा लिया. दैट्स वेरी इजी, राइट? यू जस्ट टेक अ वेइंग स्केल, यहाँ पे थोड़ा एक दो किलो रख दो, यहाँ पे जब तक ये दोनों लेवल्स इक्वल नहीं होते वहां पे बटाटा रखते जाओ, राइट? वो तुम लोग को बटाटा का वेट मिल गया, बट यू कैनॉट कीप वन वन एटम ऑन द स्केल, राइट? एक एक एटम तुम लोग यहाँ पे रख के वो इक्वल नहीं होने वाला. सो इट्स नॉट एज इजी. हाउ डू यू मेजर एटॉमिक मासेस? सो मोर एंड मोर एक्यूरेट नंबर्स यू कीप गेटिंग एज एंड व्हेन आवर इंस्ट्रूमेंट्स बिकम मोर एंड मोर बेटर. ओके, सो फॉर एग्जाम्पल, द प्रीवियसली डिटरमाइंड एटॉमिक मास ऑफ बेरिलियम वॉज 14.09. बेरिलियम का पहले एटॉमिक मास क्या यूज कर रहे थे साइंटिस्ट? 14.9, which was changed to the correct value of 9.4, and beryllium was placed before boron. तो पहले 14.09 था, फिर 9.4 हो गया. उन्होंने और एक्सपेरिमेंट्स किए, उसके बाद वैल्यू चेंज हो गया. तो फिर बोरोन का जो पोजीशन है मेंडेलीव्स पीरियोडिक टेबल में वो चेंज हो गया. सो बोरोन इज केप्ट हियर, राइट? 9.4, बट पहले क्या लग रहा था? 14.09 होगा. अगर 14.09 होता तो बेरिलियम यहां से उठा के नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में कहीं पे तो रख देते हैं, राइट? बट पहले वहां पे ही रखा था. देन दे डिस्कवर्ड कि नहीं, बेरिलियम का 14.09 नहीं है, यहाँ पे नहीं होगा, एक्चुअली 9.4 है. तो उसका पोजीशन यहाँ से चेंज करके यहाँ पे रख दिया बोरॉन के पहले.
So that's the first advantage or the first merit of Mendeleev's periodic table. Next, the second merit of Mendeleev's periodic table. Mendeleev kept vacant places in periodic table for elements not discovered till then. Vacant यानी खाली, okay? Vacant places यानी खाली जगह छोड़ दी थी. Why? Because Mendeleev thought कि ये जो elements हैं अभी तक discover नहीं हुए. Because those elements are not discovered yet, I'm going to keep a blank space in my table so that जब भी वो डिस्कवर हो जाएगा साइंटिस्ट से इन फ्यूचर वहां पे भर सकते हैं. ओके, एंड अगेन आई टोल्ड यू लास्ट टाइम आल्सो दैट्स वेरी कूल फॉर द साइंटिस्ट टू से कि अच्छा मुझे पता है कि ये एलिमेंट डिस्कवर होने वाला है, मैं अभी से प्रिडिक्शन कर रहा हूँ बेस्ड ऑन माय साइंटिफिक नॉलेज. दैट्स अमेजिंग, दैट्स वेरी कूल. एंड अगर तुम लोग को वैसा करना है तो यू शुड हैव लॉट ऑफ नॉलेज ऑफ केमिस्ट्री एंड वेरी गुड इंट्यूशन टू थिंक अबाउट ऑल दीज थिंग्स. ओके, three of these unknown elements were given the names ica boron, ica aluminium, ica silicon. okay, so ye usne naam de diye, boron tab tak already pata tha, to ye naya element ka naam de diya ica boron. aluminium tabhi pata tha, naya element jo abhi tak discover nahi hai uska naam de diya ica aluminium, so on and so forth. okay, aur ye ica boron kyu bola, ica aluminium kyu bola, ica silicon kyu bola, kyunki uske aaju baaju table mein boron, aluminium aur silicon tha, isliye uska naam de diya. okay, and the atomic masses were indicated as 44, 68 and 72 respectively. So let me again go to my periodic table yahan pe. See, so the first one was jiska atomic mass kya likha hai 44, prediction kiya hai ki 44 hoga ye jab discover hoga, aur ye aluminium ke baju mein sorry ye boron iske kafi pass mein, to ye ka boron bol diya. okay, similarly yahan pe 68 predict kiya hai atomic mass hoga aur uske ऊपर एल्यूमिनियम है तो उसको ई का एल्यूमिनियम बोल दिया. सिमिलरली यहाँ पे 72 प्रिडिक्शन किया कि एलिमेंट का एटॉमिक मास होगा तो उसके दो जगह ऊपर सिलिकॉन था तो उसको ई का सिलिकॉन बोल दिया. सो वन एंड सो फॉर, सो प्रिडिक्शन कर रहा है मेंडेलीव. ओके, एंड दैट्स वेरी कूल. सो नॉट ओनली दिस बट द प्रॉपर्टीज वर ऑल्सो प्रिडिक्टेड. सिर्फ ये नहीं बोला कि यहाँ पे मैं खाली स्पेस छोड़ रहा हूँ, यहाँ पे कोई नया एलिमेंट डिस्कवर होने वाला है, वो जो नया एलिमेंट डिस्कवर होने वाला है उसका एटॉमिक मास प्रिडिक्ट किया और उसके प्रॉपर्टीज भी प्रेडिक्ट किए. कैसे प्रेडिक्ट किए? ही सॉ द पैटर्न, राइट? यहाँ पे उसको पता है कि ग्रुप थ्री में सारे जो एलिमेंट्स होंगे उनका सेम प्रॉपर्टीज होगा, सेम नहीं सिमिलर, काफी पास में होंगे प्रॉपर्टीज. ग्रुप फोर में जितने भी एलिमेंट्स होंगे सारे प्रॉपर्टीज काफी सिमिलर होंगे. सो ग्रुप को देख के उसने प्रेडिक्ट किया कि अच्छा ऐसे ऐसे प्रॉपर्टीज होने वाले. अगेन वेरी कूल. लेटर ऑन दीज एलिमेंट्स वर डिस्कवर्ड एंड नेम्ड एंड वर नेम्ड एज scandium, how do you pronounce it? S is K, An is An, Di is D, Um is Um. Scandium. Okay. Sk and Dm, scandium. Next is gallium. So Gal is Gal, Li is Li, Um is Um. Gallium. Gallium. And last is germanium. Ger, Ger, Ma is May, Ni is Ni, Um is Um. Germanium. Germanium. So, जर्मेनियम ये वर्ड ऐसा लग रहा है कि ये जर्मनी से काफी मिलता जुलता है, राइट? सो जस्ट सर्च इट ऑन द इंटरनेट. ओके, व्हाई इज जर्मेनियम नेम्ड एज जर्मेनियम? एंड मे बी यू कैन टाइप इन द कमेंट्स इफ यू फाइंड आउट जर्मेनियम का नाम ये जर्मनी से रिलेटेड है या नहीं रिलेटेड है. ओके, और इसी तरह ऑल द एलिमेंट्स उसका नाम कैसे आया, दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग टू सर्च अबाउट ऑन ऑन गूगल. ओके, एवरी एलिमेंट, मोस्ट ऑफ द एलिमेंट्स आर वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरीज व्हाई दे आर नेम्ड दैट वे. सो जस्ट फाइंड if germanium is related to germany in any way, and whatever you find just type it in the comments of this video. okay, so the properties of these elements matched well with those predicted by Mendeleev. so give me a minute. Mendeleev ne ye teen elements ke naam likhe the, ica boron, ica aluminium, ica silicon. ye baad mein discover ho gaye aur ica boron ban gaya scandium, एल्यूमिनियम इका एल्यूमिनियम बन गया गैलियम, इका सिलिकॉन बन गया जर्मेनियम. ये एक्चुअल में बाद में डिस्कवर हुए एंड उसके जो प्रॉपर्टीज उसने प्रिडिक्ट किए थे वो भी सही निकले. ओके, द प्रॉपर्टीज ऑफ दिस एलिमेंट्स मैच वेल विद दोस प्रिडिक्टेड बाय मेंडेलीव. सो यहाँ पे देखो, इन दिस टेबल यू कैन सी इका एल्यूमिनियम और उसका सिंबल ई ले लिया. ओके, और ये एक्चुअल जो बाद में डिस्कवर हुआ गैलियम, सो मेंडेलीव प्रिडिक्टेड कि उसका एटॉमिक मास 68 होगा, एक्चुअल में निकला 69.7. इट्स नॉट एग्जैक्ट बट इट्स वेरी क्लोज. डेंसिटी प्रिडिक्ट किया था 5.9,
एक्चुअल में डेंसिटी है 5.94, वेरी क्लोज अगेन. मेल्टिंग पॉइंट मेंडेलीव ने बोला था काफी लो मेल्टिंग पॉइंट होगा. सो कितना आया? 30.2. 30.2 यानी मुंबई में तो मेल्ट नहीं होगा, बट नागपुर के या फिर दिल्ली के गर्मियों में वो मेल्ट हो जाएगा. ओके, सो दैट इज ऑल्सो करेक्ट प्रेडिक्शन. फॉर्मूला विद क्लोराइड, क्लोराइड के साथ कौन सा फॉर्मूला बना आफ्टर बॉन्डिंग? सो उसने बोला था ECl3 बनेगा, एंड एक्चुअल में गैलियम GaCl3 कंपाउंड बनाता है विद क्लोरीन. ओके, तो सिमिलर यू कैन सी द अदर प्रॉपर्टीज एज वेल. सो मेंडलीव ने जो कुछ भी प्रेडिक्शन किया था वो सब सच निकला. एंड अगेन, कि ऐसी तुक्का नहीं मार रहा है. ओके, इट नीड्स लॉट ऑफ साइंटिफिक नॉलेज एंड एक्सपेरिमेंटेशन एंड एक्सपीरियंस इन दिस पर्टिकुलर फील्ड. उसी से काफी इन्फॉर्म्ड तरीके से प्रेडिक्ट किया, गेस नहीं किया. ओके, दैट्स अ डिफरेंस बिटवीन गेसिंग एंड एक्चुअली प्रेडिक्टिंग यूजिंग द नॉलेज यू हैव. सो बिकॉज ऑफ दिस रीजन, क्योंकि उसने प्रेडिक्ट वगैरह किया था, सब प्रेडिक्शन सही निकला. ड्यू टू दिस सक्सेस, ऑल वर कन्विंस्ड अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ मेंडलीव पीरियोडिक टेबल. ओके, इसके वजह से मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल काफी इंपॉर्टेंट माना जाता है, बिकॉज ऑफ ऑल दीज इंपॉर्टेंट थिंग्स इट हैज. एंड दिस मेथड ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स वॉज एक्सेप्टेड इमीडिएटली, बिकॉज इतने अच्छे से प्रिडिक्शन किया है मेंडलीव ने. इट मीन्स मेंडलीव का जो प्रिंसिपल है पीरियोडिक लॉ ऑफ एलिमेंट्स, दैट मस्ट बी करेक्ट. इसलिए उसको सारे साइंटिस्ट ने काफी इजिली एक्सेप्ट कर लिया. ओके, दैट इज योर मेरिट नंबर टू ऑफ मेंडलीव पीरियोडिक टेबल. नेक्स्ट मेरिट नंबर थ्री, देर वॉज नो प्लेस रिजर्व फॉर नोबल गैसेज इन मेंडलीव ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल. वॉट आर नोबल गैसेज? सो हीलियम, नियॉन, आर्गन, ये सब नोबल गैसेज है. ओके, इनको नोबल गैसेज क्यों बोलते हैं? बिकॉज दे कैनॉट बॉन्ड विथ एनी अदर एलिमेंट, दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज नोबल. ओके, नोबल यानी काफी अच्छा होना. बाय इन इंग्लिश इट इज नोन एज बीइंग वेरी गुड. ओके, एंड बीइंग फ्रॉम रॉयल फैमिली. सो इनको नोबल गैसेज क्यों बोलते हैं? बिकॉज ये बाकी सारे एलिमेंट्स के साथ इजिली बॉन्ड्स नहीं बनाते. ओके, व्हाट आर द एग्जांपल ऑफ नोबल गैसेज? हीलियम, नियॉन, आर्गन. सो देर वॉज नो प्लेस रिजर्व फॉर नोबल गैसेज. क्यों? क्योंकि तब तक डिस्कवरी नहीं हुए थे मेंडलीव के टाइम पे. अगेन, मेंडलीव ने ये सब कब बनाया था? 1870s में. ओके, 1870. सो तब तक ये नोबल गैसेज नहीं थे, और कहीं पे खाली जगह नहीं छोड़ी थी नोबल गैसेज के लिए मेंडलीव ने. बट मेंडलीव, अच्छा, बिफोर दैट, व्हेन वर दीज डिस्कवर्ड? हीलियम, नियॉन, आर्गन, नोबल गैसेज कब डिस्कवर होते हैं? एट द एंड ऑफ 19th सेंचुरी. एंड ऑफ 19th सेंचुरी यानी 1895, 1896, 1899 एटसेट्रा. और ये टेबल बना है 1870 में. सो इसलिए ये 15-20 साल के बाद वो डिस्कवर हुए. बट मेंडलीव क्रिएटेड जीरो ग्रुप विदाउट डिस्टर्बिंग द ओरिजिनल पीरियोडिक टेबल इन विच नोबल गैसेज वर फिटेड वेरी वेल. क्या किया? अगेन, मेंडलीव ने क्या जुगाड़ किया? ओके, दिस कॉल्ड एज जुगाड़, यानी थोड़ा सा ऐसा कुछ चेंज वेंज करके फिट कर दिया. क्या फिट किया? अभी यहां पे देखो, ग्रुप एट के बाद एक नया ग्रुप बना दिया, ग्रुप जीरो. ओके, एंड वहां पे हीलियम डाल दिया. हाइड्रोजन के बाद क्या आता है? हाई, हेलो. हाई फॉर हाइड्रोजन, हेलो फॉर हीलियम. सो हीलियम हाइड्रोजन के बाद आना चाहिए, उसको यहां पे डाल दिया. सो हीलियम, हाइड्रोजन, हीलियम, हाई, हेलो, लिसन टू बी, लिसन बी, बी बी सी न्यूज ऑन फ्राइडे नाइट. ओके, नाइट इज वॉट? नियॉन. सो नियॉन को भी यहाँ पे जीरो ग्रुप में डाल दिया. तो सारे के सारे ये ग्रुप एट के बाजू में एक ग्रुप जीरो बना दिया, और उसमें सारे हैलोजन्स, सॉरी, सारे नोबल गैसेस एकदम अच्छे से फिट हो गए. दैट इज अनदर इम्पॉर्टेंट मेरिट ऑफ मेंडेलियस पीरियोडिक टेबल. नोबल गैस के लिए जगह नहीं है, बट अच्छे से फिट करते जब वो डिस्कवर हो गए एक अलग सा जीरो ग्रुप बना के. ओके, सो दैट्स द थर्ड मेरिट ऑफ मेंडेलियस पीरियोडिक टेबल. Now let us come to, so there are three merits of Mendeleev's periodic table. Okay, you have to remember all of these merits and demerits. These are very favorite questions of board paper set, जो कोई भी board paper set करता है. Merits of Mendeleev's periodic table, demerits of Mendeleev's periodic table, limitations of Dobrynin's triad, so on and so forth. इन सब के merits, demerits काफी अच्छे से याद होने चाहिए. So demerit number one and two दोनों इस slide में. Okay, so the first one is the whole number atomic mass of एलिमेंट्स कोबाल्ट एंड निकल इज द सेम. सो बेसिकली कोबाल्ट और निकल का एटॉमिक मास एग्जैक्टली सेम है. देयरफॉर देयर वाज एन एम्बिग्विटी. ओके, एम्बिग्विटी यानी, अगेन, फर्स्ट लेट अस लर्न इट्स प्रोनाउंसिएशन. एम इज एम, बी आई इज बी, जी यू आई इज ग्वी. ओके, जी यू आई इज वेरी वियर्ड एंड वेरी फनी. जी यू आई इज ग्वी, ग्वी. सो ग्वी एंड टी वाई इज टी. एम बी ग्वी टी, एम्बिग्विटी. ओके, सो एम्बिग्विटी का क्या मतलब है? क्लियर नहीं है. ओके, काफी कंफ्यूजन है,
वो एकदम पक्का वाला सही आंसर नहीं है. सो देर वॉज एन एम्बिग्युटी, क्या कंफ्यूजन था, क्या एम्बिग्युटी थी रिगार्डिंग द सीक्वेंस इन मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल. किसके सीक्वेंस की बात कर रहे हैं, कोबाल्ट और निकल. सो अगेन लेट अस गो टू द मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल. दैट इज कोबाल्ट हियर, दैट इज निकल हियर. सो कोबाल्ट का एटॉमिक मास है 59, निकल का भी एटॉमिक मास है 59. तो पहले कोबाल्ट का, कोबाल्ट को लिखना चाहिए पहले, निकल को लिखना चाहिए, नहीं पता, राइट? एम्बिग्युटी है, राइट? कंफ्यूजन है, कोई क्लियर आंसर नहीं है. ओके, सो दैट इज योर फर्स्ट डीमेरिट ऑफ मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल. अगर सेम एटॉमिक मास होगा तो कौन सा पहला लिखना है, कौन सा बाद में लिखना है, क्लियर नहीं है. डीमेरिट नंबर टू, आइसोटोप्स वर डिस्कवर्ड लॉन्ग टाइम आफ्टर मेंडलीव पुट फॉर द पीरियोडिक टेबल. व्हाट आर आइसोटोप्स, यहां पे मैंने लिखा है. ओके, आइसोटोप्स आर एलिमेंट्स विद सेम एटॉमिक नंबर, बट अगेन व्हाट इज एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर इज द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन दैट एटम. ठीक है, सो हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होगा, हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन होंगे, तो ये सब इसके एटॉमिक नंबर्स है. सो आइसोटोप्स के एटॉमिक नंबर सेम होंगे बट एटॉमिक मास अलग अलग होगा. ओके, सो फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, ये तीनों में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, बट न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन अलग अलग होता है. हाइड्रोजन में जीरो न्यूट्रॉन्स होते हैं, ड्यूटेरियम में एक न्यूट्रॉन होता है, ट्रिटियम में दो न्यूट्रॉन्स होते हैं. ओके, सो एटॉमिक मास उनका चेंज हो जाएगा, एटम का वजन चेंज हो जाएगा, पर एटॉमिक नंबर सेम रहेगा, क्योंकि एटॉमिक नंबर क्या है, कितने इलेक्ट्रॉन्स है, और प्रॉपर्टीज इलेक्ट्रॉन के नंबर पे डिपेंड करते हैं, राइट? सो इनके प्रॉपर्टीज सेम होंगे बट मास अलग अलग होंगे. तो अब एज आइसोटोप्स हैव सेम केमिकल प्रॉपर्टीज बट डिफरेंट एटॉमिक मासेस, प्रॉपर्टीज सेम है बट एटॉमिक मास अलग अलग है, पर चैलेंज वाज पोस्ड इन प्लेसिंग देम इन मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल. अभी उनको अलग अलग रखना है या साथ में रखना है, साथ में क्यों रखना चाहिए, क्योंकि उनके केमिकल प्रॉपर्टीज सेम है इसलिए उनको साथ में रखना चाहिए, बट उनके मासेज अलग अलग है तो उनको अलग अलग रखना चाहिए, क्योंकि मेंडलीव ने इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एटॉमिक मासेज अरेंज किया पूरा टेबल. सो ये एक चैलेंज है, इसका जवाब मेंडलीव के पास नहीं था. ओके, सो दैट्स योर मेरिट नंबर टू, कि अगर आइसोटोप्स होंगे तो आइसोटोप्स को साथ में रखना है, अलग अलग रखना है, उसका कोई जवाब नहीं है. नेक्स्ट डीमेरिट नंबर थ्री, थर्ड डीमेरिट ऑफ मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल, व्हेन एलिमेंट्स आर अरेंज्ड इन एन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एटॉमिक मासेस द राइज इन एटॉमिक मास इज नॉट यूनिफॉर्म. ओके, इक्वल इंटरवल्स में मास बढ़ता नहीं जाता. ओके, फॉर एग्जांपल यहां पे देखो, इफ दिस इज माय सीक्वेंस ऑफ एटॉमिक मासेस, पहले एटम का एटॉमिक मास 2, फिर 4, फिर 6, फिर 8, फिर 10, तो ये तुम लोग को पता है ना यहाँ पे क्या आएगा, सब में 2 2 से इंक्रीज होता है, तो 10 के बाद 11 छोड़ के 12, फिर 13 छोड़ के 14, 15 छोड़ के 16, 17 छोड़ के 18, 18 छोड़ के 19 छोड़ के यहाँ पे 20 आ जाएगा, 10 21 छोड़ के 22, 23 छोड़ के 24, 25 छोड़ के 26, 26 27 छोड़ के 28 आएगा यहाँ पे, 20 फिर बाद में 30 यहाँ पे आएगा, फिर 32, राइट? ये तुम लोग क्यों प्रिडिक्ट कर पाए, क्योंकि हमेशा 2 से इंक्रीज हो रहा था, राइट? बिकॉज 2 2 से इंक्रीज हो रहा है, यू कुड प्रिडिक्ट इट वेरी इजीली. सो इसी का मतलब है, व्हेन एलिमेंट्स आर अरेंज्ड इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एटॉमिक मासेस द राइज इन एटॉमिक मासेस इज नॉट यूनिफॉर्म. इसको ये वाला एग्जाम्पल यूनिफॉर्म वाला है, बट ऐसा होता नहीं है, वो यूनिफॉर्म नहीं होता. ओके, इट वॉज नॉट पॉसिबल देयरफॉर टू प्रिडिक्ट हाउ मेनी एलिमेंट्स कुड बी डिस्कवर्ड बिटवीन टू हैवी एलिमेंट्स. सो अभी समझो यूनिफॉर्म इंक्रीज नहीं है, सो नीचे जो एग्जांपल है वैसा कुछ होगा. ओके, 2 से 7 हो गया, यानी 5 से इंक्रीज हो गया, फिर 7 से 14 हो गया, 7 से इंक्रीज हो गया, 14 से सिर्फ एक इंक्रीज हो गया, 15, फिर बंदे बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया, फिर वापस एक से इंक्रीज हो गया. तो अभी तुम लोग यहाँ पे बता नहीं पाओगे कि नेक्स्ट एलिमेंट कितने, या फिर नेक्स्ट एलिमेंट का एटॉमिक मास क्या होगा, ये नहीं बता पाओगे, या फिर इसके 28 और 39 के बीच में एक एलिमेंट है या दो एलिमेंट है या 10 एलिमेंट है, दैट ऑल्सो यू कैन नॉट टेल. ओके, व्हाई? बिकॉज यूनिफॉर्मली इंक्रीज नहीं हो रहा, रैंडमली इंक्रीज हो रहा है, कभी एक इंक्रीज हो रहा है, कभी 10, कभी 15, कभी 2, कभी 4, सो देयर इज नो यूनिफॉर्मिटी. इसलिए तुम लोग बता नहीं सकते हो कि 45 और 75 के बीच में कितने एलिमेंट्स है, एक भी हो सकता है, 10 भी हो सकते हैं, बस यहाँ पे तुम लोग बता सकते हो, बट ऐसा होता नहीं है. ओके, सो दैट्स द मीनिंग ऑफ डीमेरिट नंबर 3, द राइज इन एटॉमिक मास इज नॉट यूनिफॉर्म, दैट्स व्हाई इट इज इम्पॉसिबल टू प्रिडिक्ट हाउ मेनी एलिमेंट्स कुड बी डिस्कवर्ड बिटवीन टू हैवी एलिमेंट्स. तो ये प्रॉब्लम था मेंडलीव्स पीरियोडिक टेबल का. ओके, दैट्स योर डीमेरिट नंबर 3. नेक्स्ट डीमेरिट नंबर 4, डीमेरिट है पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन. हाइड्रोजन को कहां पे रखना चाहिए ये क्लियर नहीं था. व्हाई? द रीजन इज हाइड्रोजन शोज सिमिलरिटी विद हैलोजन्स. व्हाट इज हैलोजन्स? हैलोजन्स यानी
जिसका भी एलिमेंट का नाम आई एन ई से एंड होता है. ओके सो एग्जांपल फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, सबका एंडिंग क्या है? आई एन ई. सो इन सबको बोलते हैं हैलोजन्स. ओके और ये सब एक ही ग्रुप में होते हैं. इफ यू सी, गिव मी अ मिनट, यहाँ पे ग्रुप नंबर 7 में होते हैं हमेशा. फ्लोरीन, फ्लोरीन के नीचे क्लोरीन, क्लोरीन के बीच नीचे ब्रोमीन, ब्रोमीन के नीचे यहाँ पे आयोडीन भी आना चाहिए. ओके तो सब ग्रुप 7 में होते हैं जनरली, और सबका नाम यूजुअली आई एन ई से एंड होगा. सो हाइड्रोजन शो सिमिलैरिटी विथ हैलोजन्स. कैसे? फ्लोरीन किस फॉर्म में मिलता है? एफ टू. क्लोरीन किस फॉर्म में मिलता है? सी एल टू. तो और हाइड्रोजन किस फॉर्म में मिलता है? एच टू. सो हाइड्रोजन और हैलोजन के बीच में कुछ कनेक्शन दिख रहा है, क्योंकि हैलोजन जैसा ही बिहेव कर रहा है हाइड्रोजन, तो ऑब्वियसली उसको ग्रुप 7 में होना चाहिए, राइट? फ्लोरीन और क्लोरीन के वाले ग्रुप में होना चाहिए हाइड्रोजन को. इन द सेम वे देयर इज अ सिमिलैरिटी इन केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ हैलोजन विद एल्कली मेटल्स. एल्कली मेटल्स क्या है? सोडियम, पोटेशियम एटसेट्रा. अगेन लेट मी गो बैक, ये सब ग्रुप 1 में होते हैं. सो लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये सब एल्कली मेटल्स बोलते हैं. ओके ग्रुप 1 के एलिमेंट्स को. सो हाइड्रोजन एल्कली मेटल्स से भी सिमिलर है. कैसे? वो जो कंपाउंड फॉर्म करता है हाइड्रोजन, वो एल्कली मेटल जैसा कंपाउंड फॉर्म करता है. सो लेट अस सी दैट इन डिटेल. ओके सो इफ यू सी हियर कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन, कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन कैसे कंपाउंड्स बनाते हैं? HCl, H2O, H2S. और कंपाउंड्स ऑफ सोडियम, सोडियम भी कैसे कंपाउंड्स बना रहा है? यहाँ पे HCl है तो यहाँ पे NaC है, यहाँ पे H2O है तो Na2O, यहाँ पे H2S है तो यहाँ पे Na2S. सो हाइड्रोजन एल्कली मेटल जैसा ही कंपाउंड्स बना रहा है, इसलिए वो एल्कली मेटल्स के साथ होना चाहिए. बट यहाँ पे अगर तुम देखो, यहाँ पे H2 है तो क्लोरीन के साथ भी, सो क्लोरीन भी H2 बनता है, हाइड्रोजन भी H2 बनता है. सोडियम के साथ हाइड्रोजन किस फॉर्म में होता है? NaH के फॉर्म में होता है. सोडियम के साथ क्लोरीन भी NaCl के फॉर्म में होता है. CH4 ये मीथेन बन जाता है, CCl4 भी एक कंपाउंड बनता है. तो जैसे हाइड्रोजन कंपाउंड बना रहा है क्लोरीन, सॉरी सोडियम के साथ, कार्बन के साथ, वैसे क्लोरीन भी सेम वे में सोडियम के साथ और कार्बन के साथ एलिमेंट्स बना रहा है. तो हैलोजन जैसा बिहेव कर रहा है, तो यहाँ पे वो एल्कली मेटल जैसा बिहेव कर रहा है, यहाँ पे वो हैलोजन जैसा बिहेव कर रहा है. तो अभी उसको एल्कली मेटल में डालना चाहिए, हैलोजन मेटल्स वाले ग्रुप में डालना चाहिए? दैट्स नॉट क्लियर. अगर तुम्हें लगता है कि उसको एल्कली मेटल्स के ग्रुप में डालना चाहिए, तो उसको ग्रुप 1 में रहना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे दिया. अगर तुम्हें लगता है कि नहीं, वो हैलोजन से ज्यादा सिमिलर दिख रहा है, हैलोजन जैसा बिहेव कर रहा है, तो उसको हैलोजन यानी ग्रुप 7 में होना चाहिए. तो उसको ग्रुप 1 में होना चाहिए एल्कली मेटल्स के साथ, या ग्रुप 7 में होना चाहिए हैलोजन्स के साथ, ये क्लियर नहीं है. इसका जवाब मेंडलीव के पास नहीं है. ओके सो दैट्स डीमेरिट नंबर 4 ऑफ मेंडलीव पीरियोडिक टेबल. ओके अगेन अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन अंडर यूज योर ब्रेन पावर. क्लोरीन के दो आइसोटोप्स, अगेन आइसोटोप्स यानी सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बट एटॉमिक मास अलग हुआ, क्योंकि न्यूट्रॉन नंबर अलग हुआ. सो क्लोरीन 35 एक टाइप का क्लोरीन है जिसका मास है 35, दूसरे टाइप के क्लोरीन है जिसका मास है 37. द एटॉमिक मासेस आर 35 एंड 37 रेस्पेक्टिवली. द केमिकल प्रॉपर्टीज आर सेम. दोनों क्लोरीन है तो दोनों के केमिकल प्रॉपर्टीज एग्जैक्टली सेम होंगी, राइट? वेयर शुड दीज बी प्लेस्ड इन मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल? इन डिफरेंट प्लेसेस और द सेम प्लेस. ओके इसको अलग अलग जगह पे रखना चाहिए मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल में. क्यों? क्योंकि मेंडेलीव ने पीरियोडिक टेबल कैसे बनाया? एटॉमिक मासेस को इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करके. Whereas, क्योंकि दोनों के प्रॉपर्टीज सेम है तो उनको सेम जगह पे होना चाहिए. तो इसको सेम जगह पे रखना है या अलग अलग जगह पे रखना है? That's the question. I'm not going to answer this question for you. You all have to think about the answer. You also have to give very good reasons for those answers. बस आंसर बताना नहीं है, बट क्यों तुम्हें लगता है उस आंसर के पीछे क्या रीजन है ये भी बताना. ओके सो आई होप यू विल थिंक अबाउट दिस क्वेश्चन एंड मे बी राइट डाउन द आंसर वॉट एवर यू थिंक इन योर नोटबुक्स ऑल्सो. दैट विल बी हेल्पफुल फॉर यू. Again, a use your brain power type of questions. Write molecular formula of oxides of the following elements by referring to Mendeleev's periodic table. So, sodium ka oxide ka formula likhna hai. So, I can do one for you all. Baki tum log kar sakte. Okay. So, sodium ka oxide likhna. Oxide yani oxygen ke saath kaise combine hoga. Aur kisko dekh ke karna hai? Mendeleev's periodic table ko dekh ke karna hai. So, Mendeleev's periodic table ne pehle sodium dhundo yaha pe. Okay. So, sodium yaha pe iska oxide ka formula dhundna. So, just go to the group of that element. So यहाँ पे क्या लिखा है? R2O. मैंने last time ही बताया था ये R square O नहीं है, R2O है. Okay. So R के जगह पे sodium को रख दो. So Na2O. So first का answer होगा
Na2, ओ वैसे ही अभी बाकी सारे एलिमेंट्स के लिए भी करना है. आई कैन डू वन फॉर फॉस्फरस ऑल्सो. ओके सो वेयर इज फॉस्फरस? यहाँ पे. सो फॉस्फरस के ऊपर जाओ ग्रुप पे. सो ग्रुप में ऑक्साइड का क्या फॉर्मूला दिया है? R2O5. सो आर के यहाँ पे फॉस्फरस का रखो. सो P2O5. सो फॉस्फरस का आंसर होगा P2O5. सो मेंडलीफ के पीरियोडिक टेबल में ऊपर सारे फॉर्मूलाज दिए, उन फॉर्मूलाज में आगे जगह पे उस ग्रुप के कोई भी एलिमेंट को तुम लोग सब्स्टिट्यूट करके लिख सकते हो. ओके दैट्स द फंडा. सिमिलर दे हैव आस्क्ड राइट द मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ऑफ कंपाउंड्स ऑफ द फॉलोइंग एलिमेंट्स विद हाइड्रोजन. हाइड्रोजन के साथ किस टाइप का मॉलिक्यूल बनेगा ये तुम लोग को लिखना है. अगेन द सेम फॉर सेम प्रोसेस. ओके तो से फॉर एग्जाम्पल यू वॉन्ट टू डू इट फॉर फ्लूरिन. ओके सो अगेन फाइंड फ्लूरिन. फ्लूरिन यहाँ पे है, फ्लोरीन के ऊपर चले हो, यहाँ पे आर एच लिखा है. अभी हाइड्रोजन के साथ बनाना तो हाइड्रोजन वाला फॉर्मूला देखना है. सो आर एच, आर के जगह पे आई कैन राइट फ्लोरीन. सो एफ एच. सो माय आंसर इज एफ एच. सो एफ का आंसर है, फ्लोरीन का आंसर है एफ एच. सिमिलर यू हैव टू डू फॉर द रिमेनिंग एलिमेंट्स ऑल्सो. ओके सो दैट्स इट. द वर्ड वी लर्न टूडे वर आइसोटोप्स. आइसोटोप्स यानी एलिमेंट्स विद सेम एटॉमिक नंबर, और क्योंकि सेम एटॉमिक नंबर है प्रॉपर्टीज भी एकदम सेम होंगे. ओके बट विद डिफरेंट एटॉमिक मासेस. मास क्यों अलग होंगे? क्योंकि न्यूट्रॉन जो है न्यूक्लियस में उसका नंबर चेंज हो रहा है. नेक्स्ट एम्बिग्विटी. एम्बिग्विटी यानी क्लियर नहीं है. ओके थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है. हैलोजन्स. हैलोजन्स इज एलिमेंट्स हुज नेम्स एंड विथ आइन. ओके सो क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, फ्लोरीन एक्सेट्रा. एंड ऑल्सो ट्राई टू मेक सेंटेंसेस फ्रॉम देन. फॉर एग्जाम्पल हैलोजन पे अगर मुझे एक सेंटेंस बनाना है, आई वुड राइट फ्लोरिन इज माई फेवरेट हैलोजन. हो गया, मैंने हैलोजन को एक सेंटेंस में यूज कर लिया. सिमिलरली डू द सेम थिंग फॉर दीज वर्ड्स ऑल्सो. ओके इससे तुम लोग विल बी एबल टू टॉक लाइक अ साइंटिस्ट, बिकॉज यू आर यूज टू यूजिंग दीज डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड्स इन योर लैंग्वेजेस इन योर सेंटेंस. ओके दैट्स वाई इट्स इंपॉर्टेंट. सो दैट्स इट फॉर दिस लर्निंग सेशन. आई होप यू आर लर्नड अ लॉट एंड यू आर एंजॉयड द लर्निंग सेशन. आई होप You'll see me in the next learning session. Till then, see you guys and peace.